Hi everyone, good evening. Welcome to the YouTube channel of Pratham Test Prep. I'm Hima Chaudhary, and in today's session, we will be covering the current affairs of last 7-8 days, which is from 27 December to 4 January 2022. Right? I hope you all are doing well, and I'm clearly audible to everyone. I hope I'm clearly audible to everyone. Hi, Kansha. Hi, Dia. How are you? Hi, Kansha. Hi, Dia. Hi, Vishesh. Hi, Arshia. Hi, Yogesh. How are you? Chali, perfect, right? So in today's session, we will be covering the current affairs of these days, 27 December 2021 to 4 January 2022, right? So I'm good, Bache. Not very well, but yes, I'm good, right? How are you all? Aap log kaise ho? I'm just suffering from a little bit of cold and all, right? So chali, start karte hai, Bache, aaj ka session. बच्चे नाउ दीज आर हैपनिंग ना बेटा लास्ट टू सेशंस तो इसलिए नहीं हुआ था बिकॉज आई हैड क्लास विद अनदर बैच विद रीटेकर्स बैच राइट टिल 7 एंड सडनली क्लास ओवर करके बच्चे एकदम से स्विच नहीं होता है दैट्स व्हाई एंड वी हैड इन आवर माइंड दैट वी विल बी कवरिंग दीज डेज इन दैट सेशन सो कोई इश्यू नहीं है फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स वी विल बी हैविंग दीज सेशंस रेगुलरली बीच में एक या दो नहीं होते तो भी कोई एज सच बच्चे इश्यू नहीं है बिकॉज हम कवर कर लेते हैं नेक्स्ट सेशन में राइट वैभव हाई प्रीति हाउ आर यू So, chaliye, without wasting any time, we will start the important news. And those students who are preparing for CLAT, they can join our Telegram channel with the name CLAT@Pratham. Right? And those students who are preparing for preparing for IPM or any other management exam, they can join our Telegram channel with the name IPM@PrathamTestPrep. You can also follow us on Instagram, Facebook. The details are here on your screen. And for any queries regarding our programs, right? 1-year program, 2-year program, or crash course program, right? So what you need to do is you can contact our helpline number. Koi baat nahi vaibo bache, ma'am hai na usko light karne ke liye. So maine yahan pe sab important wali news hi select ki hai. Don't worry. Most important news hi select ki hai. So the first news that we have for today's session is that India has been selected to chair the Counter-Terrorism Committee of United Nations Security Council in the month of January 2022, right? So India will become the chairman, or you can say India will head the Counter-Terrorism Committee. India will head the Counter-Terrorism Committee of United Nations Security Council in the month of January 2020. That means the current month after 10 days, India got this kind of opportunity. This committee was formed in September 2001 after the tragic incident of 9/11 terrorist attack. And India has chaired this committee in the Security Council earlier in 2011-12. Beta, wo ma'am ki screen blur nahi hai, Yogesh. What you need to do is, when you click on the video, there are 3 dots on the upper right corner. Right, aapko bache us pe click karke, you can increase the quality of your video, right? हाँ बच्चे अपनी स्क्रीन क्वालिटी इंक्रीज कर लीजिए मैम की तरफ से इट्स परफेक्टली फाइन सो नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट दिस काउंटर टेररिज्म कमिटी ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल राइट इसका काम क्या है इट मॉनिटर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द रेजोल्यूशन 1373 व्हिच बेसिकली रिक्वेस्ट ऑल द कंट्रीज टू इम्प्लीमेंट अ नंबर ऑफ मेजर्स जिससे कि वो लीगल एंड इंस्टीट्यूशनल एबिलिटी टू काउंटर द टेररिस्ट एक्टिविटीज एट होम एंड अराउंड द वर्ल्ड उसको कंट्रोल कर सके ये सब लिखने की जरूरत नहीं है आपको ये याद रखना है दैट इंडिया जो है इट इज द हेड ऑफ काउंटर टेररिज्म कमिटी ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल इन विच मंथ जनवरी 2022 एंड इंडिया गॉट दिस अपॉर्चुनिटी आफ्टर 10 इयर्स राइट इससे पहले इंडिया वाज द हेड ऑफ दिस कमिटी इन 2011-12 एंड इससे पहले इंडिया जो है वो 3 और कमिटीज का हेड बन चुका है ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल सो कौन सी 3 कमिटीज हैं सिक्योरिटी काउंसिल की जिसका कि इंडिया 2021 में हेड बन चुका है तालिबान सेक्शन कमिटी राइट काउंटर टेररिज्म कमिटी एंड नाउ एंड आल्सो द लिबियन सेंक्शन कमिटी तो दीज 3 कमिटीज आर देयर नाउ माय क्वेश्चन इज वेयर इज द हेडक्वार्टर ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल Where is the headquarter of United Nations Security Council? बताइए जल्दी से
Where is the headquarter of United Nations Security Council? राइट द आंसर इज न्यूयॉर्क ओनली, राइट, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था दैट जब हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशन के इसके सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स की, उन सब का हेडक्वार्टर इज दैट न्यूयॉर्क, सिर्फ एक प्रिंसिपल ऑर्गन को छोड़ के, एंड दैट ऑर्गन इज इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस. कैन यू टेल मी वेयर इज द हेडक्वार्टर ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस? कैन यू टेल मी वेयर इज द हेडक्वार्टर ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस? नो, आईसीजे का हेडक्वार्टर कहाँ है बेटा? International Court of Justice, headquarter of ICJ. Very good, Akansha. It's in The Hague, Netherlands. Very good, Manan. Very good, Akansha. Right? Chaliye, so that was our first news. Let's move on to the next news. I hope sabko pointers clear hai. Now let's move on to the next news. And next news that we have here is about a state. So when we talk about this, the Telangana became the first large state to complete 100% first dose COVID vaccination in India, right? So Telangana became the first large state to complete the 100% first dose COVID-19 vaccination, right? So aap ye keh sakte ho that this milestone was achieved with the efforts of health worker, which includes the ASHA workers and ANM to doctors also. So aap kya likhenge isme? You will write that Telangana state has became India's first large state to complete, not compete, to complete 100% first dose COVID-19 vaccination, right? Kitne logo ka vaccination kiya hai? So India has vaccinated around 2.77 crore citizens with the first dose, and this state is ahead of the national average by 9% in terms of first dose, right? Ye likhne ki zarurat nahi hai aapko. And the state has completed the target of providing the first dose of vaccine and would step up now to cover the second dose, right? And it is targeting and it is hoping to achieve this goal of coverage of the second dose by the second or third week of the January. So if we are talking about a state, it is important that you should learn the name of the governor of the Telangana. So governor of Telangana, kaun hai? Tamilasai Soundarajan. And who is the CM of Telangana? CM is K. Chandrasekhar Rao. So important pointers of this slide, which state became the first state and in the large state category to complete the 100% first dose COVID-19 vaccination? Answer is Telangana. Second dose ko kab ka target kar rahe hain? They are targeting for second or third week of January. Who is the governor of Telangana? Tamilasai Soundarajan. And who is the chief minister of Telangana? Answer is K. Chandrasekhar Rao. So these are the important pointers. Once done, do let me know. चलिए, आई थिंक यहाँ तक हो चुका है सबका. सो लेट्स जस्ट क्विकली मूव ऑन टू द थर्ड इम्पोर्टेंट न्यूज फॉर टुडे सेशंस. कैन वी क्विकली डू दैट? चलिए, ओके. नाउ इफ वी टॉक अबाउट द थर्ड न्यूज इज अबाउट एन इंटरनेशनल न्यूज. सो इट इज अबाउट जापान. सो जापान हैज रिसेंटली इंट्रोड्यूस वर्ल्ड फर्स्ट डुअल मोड व्हीकल, राइट? इन वर्ल्ड का सबसे पहला ड्यूअल मोड व्हीकल जो है, इट हैज बीन लॉन्च्ड बाय विच कंट्री? बाय जापान. सो वी कैन से दैट जापान हैज इंट्रोड्यूस्ड अ मिनी बस विच इज वर्किंग ऑन द ड्यूअल मोड, राइट? सो व्हाट यू कैन से दैट जापान हैज इंट्रोड्यूस्ड अ मिनी बस लुक अलाइक, राइट? जिसने की क्या लॉन्च किया है, विच इज वॉट? वर्ल्ड फर्स्ट ड्यूअल मोड व्हीकल, राइट? कहाँ पे? इन इट सिटी ऑफ कायो. एंड द व्हीकल कैन रन ऑन द नॉर्मल रबर टायर्स ऑन द रोड. डुअल मोड का मतलब है बच्चे, वो रोड पे भी चलेगी एंड वो रेलवे ट्रैक पे भी चलेगी, समृद्धि, राइट? द व्हीकल कैन रन ऑन नॉर्मल रबर टायर्स ऑन द रोड एंड इट्स स्टील व्हील्स, राइट? आप कह सकते हो दे आर इन अंडरबेली डिसेंट व्हेन इट हिट्स द रेल tracks, right? So this is the meaning of the dual mode. Dual mode means it can be run as a minibus and also as a mini train, right? It will run on the roads on its normal rubber tires and it will run on the railway track on its steel wheels,
right? And this dual mode vehicle can carry up to 21 passengers, and it can run at a speed of 60 kilometer per hour on rail tracks, and it can go as fast as 100 किलोमीटर पर आर ऑन पब्लिक रोड्स. सो अगर हम बात करें इसकी कैपेसिटी की, कैपेसिटी इज ऑफ 21 पैसेंजर्स, राइट. स्पीड की अगर हम बात करें, रेलवे ट्रैक पे इसकी स्पीड जा सकती है 60 किलोमीटर पर आवर तक, एंड पब्लिक रोड्स पे इसकी स्पीड जा सकती है अराउंड 100 किलोमीटर पर आवर तक, राइट. सो दीज आर द इम्पोर्टेंट पॉइंटर्स यू कैन से दैट. सो आप ये कह सकते हो दैट कैसे काम करेगी, जो फ्रंट टायर्स हैं इसके, दे आर लिफ्टेड ऑफ द ट्रैक एंड द रियर व्हील स्टे डाउन टू प्रोपेल दी ऑन दी रेलवे. एंड दिस फीचर ऑफ इफेक्टिव चेंजिंग इन टू अ ट्रेन लाइक मॉड्यूल इजिली ऑन दी रेलवे ट्रैक इज दी फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड. दैट इज वाई दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज वाई दिस न्यूज इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट. सो आप ये कह सकते हो दैट इट कैन रंग रन अलॉन्ग द पार्ट ऑफ द कॉस्ट ऑफ शिकोकू आईलैंड इन सदर्न जापान, कनेक्टिंग द सेवरल स्मॉल टाउन्स एंड ऑफरिंग पैसेंजर्स सी साइड सीनरी. रिपीटिंग ऑल द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, विच कंट्री introduce the world's first dual mode vehicle? Answer is Japan, right. What do we mean by dual mode? Means it can run on road and on railway track, on road on its normal rubber tires and on railway track on its steel wheels. Capacity kitni hai? 21 passengers. Speed kitni hai? 60 kilometer per hour on railway tracks, and roads pe kitni hai? 100 kilometer पर आर. इसके साथ ही इट विल रन अलोंग द कोस्ट ऑफ विच आइलैंड इन सदर्न जापान. द आंसर है शिकोकू आइलैंड इन सदर्न जापान. यू नीड टू रिमेम्बर दीज पॉइंटर्स. एंड अगर यहाँ तक समझ आ गया है, डन हो गया है, तो जस्ट टेल मी डन सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड. सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड. बता दीजिए बेटा. डन पुत्र. चलिए लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड देन, राइट. नेक्स्ट इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं क्या है हमारी. एंड द नेक्स्ट न्यूज दैट वी हैव हियर इज अबाउट द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन. अब नाउ हम बात करेंगे जापान के बाद चाइना की. तो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन जो है, इट हैज नाउ बीन ओपन इन शंघाई चाइना. कहाँ ओपन हुई है? चाइना में. सो शंघाई हैज ओपन टू न्यू मेट्रो लाइन्स, राइट, अपहोल्डिंग इट्स रैंक एज द सिटी विद द लार्जेस्ट मेट्रो नेटवर्क इन द वर्ल्ड. सो क्वेश्चन एक यहाँ पे ये बन गया, विच सिटी विद द लार्जेस्ट मेट्रो नेटवर्क इन द वर्ल्ड. एंड द आंसर इज शंघाई. दूसरा आप कह सकते हो दैट वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन हैज बीन ओपन इन विच सिटी. सो आंसर इज अगेन शंघाई चाइना, राइट. सो ये जो दो नई लाइंस ओपन की है, आप ये कह सकते हो दैट विद दीज न्यू टू लाइंस द टोटल लेंथ ऑफ शंघाई मेट्रो नेटवर्क हैज एक्सटेंडेड टू 831 किलोमीटर, विच इज कंटिन्यूइंग टू बी द लॉन्गेस्ट इन द वर्ल्ड. पहले भी लॉन्गेस्ट इसी की थी, नाउ ऑल्सो इट इज द लॉन्गेस्ट. सो इट इज रिटेनिंग द पोजिशन ऑफ द सिटी विद द वर्ल्ड लॉन्गेस्ट मेट्रो नेटवर्क और मेट्रो लाइन, राइट. सो आप ये लिख सकते हो दैट द टोटल लेंथ ऑफ शंघाई मेट्रो नेटवर्क हैज एक्सटेंडेड टू 831 किलोमीटर्स, विच इज लॉन्गेस्ट इन द वर्ल्ड. सो कौन सी दो नई लाइन ओपन की है ये पता होना चाहिए. चाइना शंघाई ओपन टू न्यू मेट्रो लाइन, वन इज लाइन 14 एंड अनदर इज फेज वन ऑफ लाइन 18. Line 14 and phase 1 of line 18, right. So आप ये कह सकते हो that with the opening of these two lines, it bring the total number of fully automatic metro lines in Shanghai to 5, right. With an operating length of 167 kilometer, ranking first in the world for the first time. ये इतना important नहीं है. आपको ये याद रखना है कि शंघाई में टोटल नंबर ऑफ फुली ऑटोमेटिक मेट्रो लाइंस कितनी है. सो इट इज 5. कितनी है? इट इज 5, ठीक है. सो नाउ सिटी विल एंजॉय 20 न्यू मेट्रो लाइंस विद 508 स्टेशंस, 83 में से जिसमें से ट्रांसफर वाले आपके मेट्रो स्टेशंस हैं, राइट. सो ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है. मेन पॉइंट क्या है आपका, ऊपर जो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं, अंडरलाइन किए हुए हैं, वर्ल्ड लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन हैज बीन ओपन इन विच सिटी. आंसर इज शंघाई चाइना. दो नई मेट्रो लाइंस ओपन की है जिसके साथ इट बिकेम द सिटी विद द लार्जेस्ट मेट्रो नेटवर्क इन द वर्ल्ड, राइट. टोटल कितना है मेट्रो नेटवर्क की लेंथ, अगर लेंथीएस्ट है तो कितनी है? 831 किलोमीटर, राइट. एंड टू मेट्रो लाइंस जो नई ओपन हुई है शंघाई में, वो कौन सी है?
line 14 and phase 1 of line 18. Total number of fully automatic metro lines in Shanghai kitni hai total? 5. Jab ye sare pointers ho jaye aap likh lo tab mujhe bata dena. We will move on to the next slide and next important news. Once done, do let me know. चलिए समृद्धि का आ गया है डन, बाकी बच्चों का भी हो ही गया है. गुड मैनन. चलिए नेक्स्ट देखते हैं. नाउ नेक्स्ट इज अगेन एन इंटरनेशनल न्यूज. सो आप ये कह सकते हो दैट इजिप्ट बिकेम द न्यू मेंबर ऑफ ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक. राइट, जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं उनका जो बैंक है जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक, उसका नया मेंबर बना है. राइट, ये मत याद बच्चे, ये मत सोचना दैट ब्रिक्स का मेंबर बना इजिप्ट. नो, ब्रिक्स का जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है, जो ब्रिक्स बैंक है विद द नेम न्यू डेवलपमेंट बैंक, उसका नया मेंबर बना है इजिप्ट. राइट, सो यू कैन से दैट इजिप्ट बिकेम द न्यू मेंबर ऑफ ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक. सो इजिप्ट एडेड एज द फोर्थ न्यू मेंबर ऑफ ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक. इससे पहले कौन से न्यू मेंबर्स हैं? तीन. अगर ये फोर्थ न्यू मेंबर है तो बांग्लादेश, UAE and Uruguay, right? So these were the countries which joined BRICS New Development Bank in the month of September 2021, right? इसके अलावा अगर हम बात करें एक और नया member जुड़ा है, that is Egypt. So अगर हम membership की बात करें, the membership expansion of BRICS New Development Bank, it enables this bank to position itself as a premium development institution for emerging economies. Now BRICS New Development Bank ki baat kare to ye basically hai kya, it is a multilateral bank which was established by the BRICS countries. Kaun si hai BRICS countries? B stands for Brazil, R stands for Russia, right? Then I stands for India, C stands for China and S stands for South Africa. Kiske liye banaya gaya tha New Development Bank? To finance the sustainable development and the infrastructure project in these countries. Now when we talk about BRICS New Development Bank, where is the headquarter of this bank? It's in Shanghai, China. And who is the president of New Development Bank? The president is Marcus Prado Troisi. So aapko ye sab yaad hona chahiye, repeating all the points again, the important pointers. Which country has became the new member of BRICS New Development Bank? Answer is Egypt. Egypt is the dash new member of BRICS New Development Bank in last 6 months. Answer is fourth. Agar ye fourth hai to baki teen kaun se hain? Bangladesh, UAE and Uruguay, right? Jinhone ki September 2021 mein join kiya tha. Agar hum BRICS ki baat kare to BRICS ka jo ye bank hai New Development Bank, isko kisne establish kiya tha? BRICS members ne. BRICS members kaun kaun se hain? Brazil, Russia, India, China and South Africa. Where is the headquarter of this bank, New Development Bank? It's in Shanghai, China. And who is the president of this bank? President is Marcus Prado Troisi. Clear, bache? Once done, do let me know. Jab ho jaye, bata dena, bache. We'll move on to the next important slide then. अगली इंपॉर्टेंट न्यूज पढ़ेंगे. दिस वाज अबाउट ब्रिक्स, ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक, राइट, उसका न्यू मेंबर एंड ऑल. चलिए देखते हैं अपनी अगली न्यूज, देखते हैं नेक्स्ट न्यूज क्या है. प्लीज वेट, श्योर समृद्धि ये लीजिए बच्चे, एंड आई विल शो यू द मार्क्स अगेन. वंस डन डू लेट मी नो. हां समृद्धि, चलिए डन बेटा. समृद्धि, ओके. सो बच्चे जैसे मैं आपको यहाँ पे न्यू इम्पोर्टेंट पॉइंटर्स बता रही हूँ ना, ऐसे ही आपको अपनी जब आप क्वेश्चनेयर कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो तो उसमें से नो बच्चे नोट्स बना रहे हैं. नेक्स्ट इज अबाउट द न्यू वेरिएंट ऑफ COVID-19. सो न्यू कोरोना वायरस वेरियंट विद द नेम IHU हैज बीन आइडेंटिफाइड इन विच कंट्री? फ्रांस, राइट, अनाउंस बाय WHO. तो आप ये कह सकते हो अ न्यू COVID-19 वेरिएंट IHU हैज बीन आइडेंटिफाइड इन विच कंट्री? फ्रांस, विच इज रिपोर्टेड टू बी मोर इन्फेक्शियस देन द ओमिक्रॉन वेरिएंट. राइट, डोंट नो, COVID-19 का पीछा छोड़ने वाला है. 2020 गया, 2021 गया, इन द बिगनिंग ऑफ 2022 आप फिर से देख रहे हो केसेस कैसे बढ़ रहे हैं. राइट,
सो अगर हम बात करते हैं अकॉर्डिंग टू द स्टडीज, ये जो नया IHU कोविड वेरिएंट है, इट प्रोबेबली ओरिजिनेटेड इन कैमरून एंड हार्बर्स बोथ सब्स्टिट्यूशंस टू दी N50IK एंड E40N50Y एंड E484K इन दी स्पाइक प्रोटीन. आपको मेरे लिए ये याद रखना है कि कहाँ ओरिजिनेट हुआ, इन दी कैमरून. एटलीस्ट 12 पीपल वर फाउंड इन्फेक्टेड विद IHU इन दी मर्सली एरिया, राइट? एंड रिपोर्टर्स हैव सेड दैट सम ऑफ देम हैज बीन हॉस्पिटलाइज्ड आल्सो. आपको ये याद रखना है दैट IHU कोविड वेरिएंट डब्ड एज B.1.640.2, इट वाज फर्स्ट डिटेक्टेड बाय द रिसर्चर्स ऑन द 10th दिसंबर एंड दे हैव बीन स्टडिंग इट सिंस देन. एंड नाउ द फर्स्ट केस ऑफ IHU कोविड वेरिएंट वाज एन एडल्ट फ्रॉम अ स्मॉल टाउन इन द साउथ ईस्टर्न France. So far, we can say that it is much not. You can say that not much is known about the new IHU COVID variant. Studies chal rahi hain abhi bhi, right? First positive case of IHU COVID variant had developed mild respiratory symptoms. And WHO ki agar hum baat kare, WHO is yet to examine the variant and label it. But aaj ki news bache agar hum dekhe, to WHO is all set to label it, right? So, आपको ये याद रखना है, what is the name of the new variant? IHU. It is being dubbed as B.1.640.2. First detected in which month? December, right? First case कहाँ पे identify हुआ? France में, right? Or you can say that southeastern France, right? And WHO की अगर हम बात करें, so ये आपको याद रखना है that where is the headquarter of WHO? बेटा, where is the headquarter of WHO? Where is the headquarter of WHO? Not California, beta. Yes, it's in Geneva. Very good, Anvesha. Very good, Manan. Can I have it answer? It's in Geneva, right? So आपको ये याद रखना है that it's in Geneva. चलिए, so बच्चे ये आपको याद रखना है, बच्चे Geneva, बच्चे Washington DC नहीं है. साई अजलीन कौर, बच्चे it's not in Washington DC. Washington DC में आपका International Monetary Fund and World Bank का है, ठीक है? So WHO का headquarter is in Geneva, Switzerland. चलिए देखते हैं अगली न्यूज. नेक्स्ट न्यूज देखते हैं. एंड द नेक्स्ट न्यूज इज अबाउट एन अपॉइंटमेंट. कौन सी पोस्ट पे? डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर. द नेम ऑफ द पर्सन इज विक्रम मिस्री, राइट? सो विक्रम मिस्री हैज बीन अपॉइंटेड एज द डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर. इंडिया के नए डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर इन द नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट किसको अपॉइंट किया गया है? विक्रम मिस्री को, राइट? मिस्री इज अ 1989 बैच IFS ऑफिसर, राइट? आप ये कह सकते हो अर्लियर ही वाज अपॉइंटेड टू द पोस्ट इन 2019 आल्सो, बट यहाँ पे आपको मेनली ये याद रखना है दैट ही विल सक्सीड होम, ही विल बी सक्सीडिंग. बच्चे आपको ये याद रखना है, राइट, दैट प्रदीप कुमार रावत जो है, राइट, किसको सक्सीड करेंगे ये? ही विल सक्सीड होम, ही विल सक्सीड प्रदीप कुमार रावत, जो कि अभी किस पोस्ट पे अपॉइंट हो गए. नाउ प्रदीप कुमार रावत हैज बीन अपॉइंटेड एज द नेक्स्ट इंडियन एम्बेसडर टू चाइना, राइट? रिपीटिंग द इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स अगेन, हु इज द न्यू डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर? विक्रम मिस्री, राइट? किसको रिप्लेस करेंगे, किसको सक्सीड करेंगे? ये प्रदीप कुमार रावत, जो किस पोस्ट पे अपॉइंट हो गए हैं? नेक्स्ट इंडियन एम्बेसडर टू चाइना, next Indian ambassador to China, right? चलिए, so these are the important pointers only. इसके अलावा आपको और कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है. The name of the newly appointed deputy national security advisor, answer is Vikram Mishri. किसको succeed करेंगे? प्रदीप कुमार रावत, जो अभी किस post पे next Indian ambassador to China. बेटा हो जाए तो बता देना, we'll move on to the next slide. डन बेटा.
चलिए वंस डन डू लेट मी नो। ओके चलिए डन, ज्यादा कुछ था नहीं इस वाली स्लाइड में लिखने के लिए। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड, वेरी इंपॉर्टेंट राइट, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू चेयरमैन एंड सीईओ ऑफ रेलवे बोर्ड राइट, सीईओ इज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, सो हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू चेयरमैन एंड सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ रेलवे बोर्ड, क्या नाम है बेटा, वीके त्रिपाठी, वीके त्रिपाठी इज व्हाट, विनय कुमार त्रिपाठी, किसको अपॉइंट किया गया है, विनय कुमार त्रिपाठी जी को, सो विनय कुमार त्रिपाठी हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू चेयरमैन एंड सीईओ ऑफ रेलवे बोर्ड राइट। हां जी बच्चे, यस बेटा वैभव राइट, सो ही इज प्रेजेंटली वर्किंग एज द जनरल मैनेजर इन द नॉर्थ ईस्टर्न रेलवेज राइट, एंड आप ये कह सकते हो नाउ विल बी शिफ्टेड टू द पोस्ट ऑफ द चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड। इसके अलावा आपको और क्या याद रखना है, वो ये है कि इसको इन्होंने किसको रिप्लेस किया, कैन एनीवन टेल मी दैट वीके त्रिपाठी जो है उन्होंने किसको रिप्लेस किया है, रिप्लेस्ड हूम एज चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड, क्योंकि इससे पहले हमने एक दो न्यूज पढ़ी है जिसमें कि हमने डिस्कस किया था द नेम ऑफ द रेलवे बोर्ड, बताइए बेटा। सो अगर नहीं पता है तो बच्चे मैं आपको लिखवा देती हूँ राइट, किसको रिप्लेस करेंगे आप ये लिख देना, किसको सक्सीड करेंगे, ही विल सक्सीड सुनीत शर्मा, ही विल सक्सीड सुनीत शर्मा, ही विल सक्सीड हूम सुनीत शर्मा, ठीक है, ही विल सक्सीड सुनीत शर्मा हु वाज अर्लियर द चेयरमैन एंड द सीईओ ऑफ रेलवे बोर्ड, सुनीत शर्मा, ठीक है बच्चा। सो फिर से न्यू चेयरमैन एंड सीईओ ऑफ रेलवे बोर्ड विनय कुमार त्रिपाठी कौन बने हैं, वीके त्रिपाठी, जो अभी तक क्या पोस्ट संभाल रहे थे, जनरल मैनेजर ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, एंड ये अब क्या बन जाएंगे, चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड, जिस पोस्ट पे किसको सक्सीड करेंगे, सुनीत शर्मा को, किसको सक्सीड करेंगे, सुनीत शर्मा को, दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट राइट, ठीक है। चलिए डन, एंड आपको ये भी याद रखना है दैट जो अपॉइंटमेंट कमिटी थी उन्होंने सिर्फ वीके त्रिपाठी को 6 महीने के लिए अपॉइंट नहीं किया है, बट अभी से उनका जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड कर दिया है टिल 31 दिसंबर 2022, तो अगर इनका टर्म हम देखें कब तक होगा, 31 दिसंबर 2022 एंड ऑफ 2022, क्लियर है। So these were the important points related to this news. जब हो जाए तो बता देना. We'll move on to the next important news. Ma'am, do we have current affairs for IPM exam or is it for the interview? बच्चे interview only. IP MAT इंदौर में सिर्फ QA and VA हैं. IP MAT रोहतक एंड अदर IPMs का जो एग्जाम है ZIP MAT उसमें QA VA LR है बेटा. Next, again, appointment. The first woman to head the ONGC as CMD or Chairman and Managing Director. That means the new CMD of ONGC. Kisko banaya gaya hai? Alka Mittal ko. And ye pehli women head bani hai. Pehli women CMD bani hai ONGC ki. Right? So what you can write here is that Alka Mittal has been appointed as the interim, matlab acting or temporary CMD, Chairman and Managing Director of ONGC. ONGC is Oil and Natural Gas Corporation, which made her the first woman to head country's largest oil and gas producer. बच्चे BCA में current affairs is very important. ठीक है, एंड किसको रिप्लेस किया इन्होंने, शी रिप्लेस सुभाष कुमार, जो कि इनसे पहले टेम्पररी हेड थे राइट, इनसे पहले टेम्पररी हेड थे, तो आप ये कह सकते हो दैट हु इज द न्यू CMD ऑफ ONGC, अलका मित्तल, फर्स्ट हेड ऑफ ONGC, फर्स्ट वुमेन हेड ऑफ ONGC, अलका मित्तल, करेंटली अपॉइंटेड इंटरिम CMD ऑफ ONGC, अलका मित्तल राइट, इनको टेम्पररी बेसिस पे अपॉइंट किया गया, बट एटलीस्ट किया गया, एंड किसको रिप्लेस किया इन्होंने, सुभाष कुमार को, इससे पहले अभी तक अलका क्या संभाल रही थी, अलका मित्तल वॉज दी डायरेक्टर ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज एट ONGC, हु हैज नाउ बीन गिवन दी एडिशनल चार्ज एज CMD, तो ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्टर ऑफ HR अब नहीं रहेंगी, शी विल बी द डायरेक्टर ऑफ
human resource department also. Along with that, she will be handling the additional charge as the chairman and managing director of ONGC. And she will hold the position for next 6 months or until a regular appointment for this post. ठीक है बच्चे? चलिए जब ये pointers हो जाए तो बता देना. We'll move on to the next slide. Alka Mittal, first women head of ONGC, first women to hold the position of chairman and managing director of ONGC. किसको replace किया? Subhash Kumar. Temporary and interim or acting basis पे appoint किया गया है. She will hold the post for 6 months. Additional charge दिया गया है. She is also holding which post? Director of human resources at ONGC. Done बेटा. 2-3 more slides and then it will be done. आगे बढ़े. चलिए, आई होप पॉइंट्स आपने लिख लिए होंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स. अलका मित्तल, सीएमडी ऑफ ओएनजीसी, फर्स्ट वुमेन हेड, रिप्लेस सुभाष कुमार. ये याद रखने हैं मेन पॉइंट्स. डन बेटा, आगे बढ़े. चलिए नेक्स्ट देखते हैं. नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज अगेन अबाउट दी तेलंगाना. तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाईएस्ट नंबर ऑफ ओडीएफ विलेजेस. नाउ व्हाट इज दिस ओडीएफ मींस हियर? ओडीएफ का मतलब है ओपन डिफिकेशन फ्री विलेजेस, राइट? सो आप ये कह सकते हो दैट तेलंगाना हैज टॉप द लिस्ट विद द हाईएस्ट नंबर ऑफ ओडीएफ विलेजेस. तेलंगाना इज फर्स्ट इन द कंट्री in the list of highest number of open defecation free villages under Swachh Bharat Mission Grameen Phase 2 program, right? So, aap ye keh sakte ho as many as 13,707 out of 14,200 villages in the state, right? They are in the list of ODF plus, right? Which is nothing but the 96.74%. Second pe kaun hai? Tamil Nadu. Ye number yaad rakhne ki zarurat nahi hai. Top pe kaun hai? Telangana. सेकेंड पे कौन है? तमिलनाडु. थर्ड पे कौन है? कर्नाटका. ये याद रखने हैं आपको. एंड इसी के साथ देर आर 7 स्टेट्स, राइट, जो कि बॉटम पे है, लास्ट में है विद 0 प्रोग्रेस. कौन से हैं ये? जम्मू एंड कश्मीर, बिहार, वेस्ट बंगाल, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा एंड गोवा. दे आर एट द बॉटम विद 0 प्रोग्रेस. हाय अभिसार, राइट. बच्चे पॉइंट्स क्लियर है. Which state has topped the list with the highest number of open defecation free villages? Answer is Telangana. Second pe hai Tamil Nadu. Third pe hai Karnataka. Right, 7 states are at the bottom with 0 progress. Kaun se hai ye? Jammu and Kashmir states, or you can say union territories also. Kaun se hai ye? Jammu and Kashmir, Bihar, West Bengal, Nagaland, Mizoram, Tripura and Goa. राइट, मेनली ये याद करना है, इससे ज्यादा आपको कुछ याद नहीं करना. वंस डन डू लेट मी नो सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड. I hope I'm clearly visible. I hope I'm clearly audible again. I hope I'm clearly audible again to everyone. Right, I hope I'm clearly audible and the screen is visible to everyone. If yes, do let me know. Do let me know in the chat box.
चलिए बच्चे इसी के साथ, इफ यू थिंक दैट मैम इज हेल्पिंग यू इन वन वे और द अदर, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन लाइक द वीडियो, शेयर द वीडियो, सब्सक्राइब द चैनल, एंड मोर इम्पोर्टेंट टू गेट टू नो अबाउट द अपकमिंग वीडियोस, यू कैन प्रेस द बेल आइकन. चलिए आगे बढ़ते हैं. राइट, सो नाउ द नेक्स्ट न्यूज दैट वी हैव हियर इज नासा लॉन्च्ड वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टेलीस्कोप विद द नेम जेम्स वेब स्पेस. व्हाट इज द नेम? जेम्स वेब स्पेस. सो यू कैन राइट इट डाउन दैट व्हेन वी टॉक अबाउट द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज, नासा लॉन्च्ड वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टेलीस्कोप. चलिए, हाँ जी बच्चे, सो यू वर टॉकिंग अबाउट द नासा'स न्यूज, राइट? सो नासा लॉन्च वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टेलीस्कोप विद द नेम जेम्स वेब स्पेस, राइट? विद व्हाट नेम? जेम्स वेब स्पेस, राइट? सो आपको ये याद रखना है कि नासा ने क्या लॉन्च किया है, लार्जेस्ट टेलीस्कोप इन द वर्ल्ड. क्या नाम रखा है, क्या नाम दिया गया है उसे? जेम्स वेब स्पेस. सो नासा की $10 बिलियन टेलीस्कोप विद द नेम James Webb Space Telescope has been designed to capture the first glimpse of the universe just shortly after the Big Bang, right? It is targeted for the blast off from the European Space Agency Corot, French Guiana, right? So, आपको क्या याद रखना है इसमें? So, they are creating a situation like the Big Bang, and this telescope has been designed to capture the first glimpse of the universe just shortly after the Big Bang is targeted, right? Then this is the world's first of its kind space science observatory for the next decade, which will capture the earliest galaxies during the earliest universe formation, right? So आपको mainly क्या याद रखना है, that what is the name of the world's largest telescope? Name is James Webb Space. किसने launch किया? NASA ने. Quickly tell me in the chat box, where is the headquarter of NASA? Where is the headquarter of NASA? Waiting for the answers. Where is the headquarter of NASA? So when we talk about the headquarter is in Washington, D.C. Yes. And who is the administrator of NASA? Bill Lenson. कौन है बच्चे एडमिनिस्ट्रेटर? बिल लेंसन, BILL बिल, NELSON, बिल लेंसन, राइट? सो दीज आर द इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर न्यूज. बच्चे डन है तो आगे बढ़े, लास्ट न्यूज देखे अपनी. चलिए नेक्स्ट देखते हैं. नाउ नेक्स्ट इज अबाउट द अपॉइंटमेंट, राइट? सो PETA has named India's 2021 Person of the Year. So every year, PETA, which is the People for Ethical Treatment of Animals, right? It named some people as the Person of the Year every year, right? So annual declaration होती है ये. So 2021 के लिए PETA ने India's 2021 Person of the Year किसको declare किया है? आलिया भट्ट को. So PETA is what? People for Ethical Treatment of Animals. PETA has named Bollywood star Alia Bhatt as its 2021 India's Person of the Year. Why? Because Alia Bhatt this year in 2021, Alia Bhatt invested in Fool, which is the company behind Fleather, right? Which is a vegan leather made from the discarded temple flowers, right? Also because of her vegan kids wear line at her mama, right? So agar hum baat kare, which also won a 2021 PETA India Fashion Award for helping to nurture kids' love for animal and nature. So aapko sirf kya yaad rakhna hai, that who has been named as the PETA's India 2021 Person of the Year? Answer is Alia Bhatt, because of her investment in Fool, and also
Norwegian kids were aligned with the name Adam Mama. So these are the important points, and once done, do let me know. अच्छा जब हो जाए तो बता देना. विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड. विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज. चलिए डन, देखते हैं नेक्स्ट. जस्ट अ सेकेंड. हाँ जी, सेकेंड लास्ट है ये. राइट, सो हिमाचल प्रदेश वॉन फर्स्ट एवर विजय हजारे ट्रॉफी. राइट, हिमाचल प्रदेश ने सबसे पहली विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो जीती है. राइट, सो आपको क्या याद रखना है, दैट विच स्टेट वॉन द विजय हजारे ट्रॉफी. सो हिमाचल प्रदेश डिफीटेड तमिलनाडु इन द विजय हजारे ट्रॉफी. राइट, सो बच्चे ये ट्रॉफी आपको याद रखनी है. एंड द फाइनल वॉज अगेंस्ट द तमिलनाडु टीम. राइट, इट वॉज द फर्स्ट मेजर डोमेस्टिक फाइनल फीचरिंग हिमाचल प्रदेश. राइट, सो बच्चे ये जो विजय हजारे ट्रॉफी है, दिस इज related to which field? Sports, cricket. ठीक है, इसके साथ आपको क्या याद रखना है, ऋषि धवन who was the captain of हिमाचल प्रदेश टीम, he became the first player in विजय हजारे ट्रॉफीज हिस्ट्री टू फिनिश अमंग द टॉप फाइव रन गेटर्स एंड ऑल्सो अमंग द टॉप फाइव विकेट टेकर्स इन द सेम सीजन. राइट, नेम ऑफ द पर्सन हु बिकेम द फर्स्ट प्लेयर इन विजय हजारे ट्रॉफी टू फिनिश अमंग द टॉप फाइव रन गेटर्स एंड टॉप फाइव विकेट टेकर्स इन द सेम सीजन. आंसर इज ऋषि धवन. सो आपको क्या याद रखना है, कौन जीता ये ट्रॉफी इन क्रिकेट? आंसर इज हिमाचल प्रदेश. डन बेटा, क्या लिखना है, फर्स्ट एवर विजय हजारे ट्रॉफी इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स इन क्रिकेट, कौन जीता हिमाचल प्रदेश, किसको हराया फाइनल्स में, तमिलनाडु को. ठीक है, एंड ऋषि धवन. राइट, ऋषि धवन आप कह सकते हो बिकेम द फर्स्ट प्लेयर इन विजय हजारे ट्रॉफी टू फिनिश अमंग द टॉप फाइव रन गेटर्स एंड टॉप फाइव विकेट टेकर्स इन द सेम सीजन, हु इज द कैप्टन ऑफ हिमाचल प्रदेश. बच्चे वीएच ट्रॉफी आपका बच्चे क्रिकेट टूर्नामेंट, इट्स लाइक रणजी ट्रॉफी, इट्स अ टूर्नामेंट जिसको कौन जीता है, हिमाचल प्रदेश, तब उनको ये ट्रॉफी मिली है बेटा, विजय हजारे ट्रॉफी. ठीक है समृद्धि, चलो नेक्स्ट देखते हैं. नाउ लास्ट न्यूज फॉर टुडे सेशन इज अबाउट अगेन द स्पोर्ट्स. राइट, सो ऋषभ पंत बिकेम द फास्टेस्ट इंडियन विकेट कीपर टू रीच 100 डिसमिसल्स इन टेस्ट. राइट, 100 डिसमिसल्स इन टेस्ट. सो ऋषभ पंत बिकेम द फास्टेस्ट विकेट कीपर ऑफ इंडिया टू रीच 100 डिसमिसल्स इन टेस्ट मैचेस. And Rishabh Pant achieved the feat on the first test match against the South Africa. ठीक है, सिर्फ इतना याद रखना है, बाकी pointers they are not that important. बच्चे CUCET में अभी तक तो aptitude test है plus domain specific test है. Aptitude में आपका यही सब होता है बच्चे, QA, VA, LR and awareness. And domain specific जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से इकोनॉमिक ऑनर्स ब्रेड, या आप कह सकते हो लेट्स से फिजिक्स ऑनर्स, हिस्ट्री ऑनर्स एंड ऑल, तो उसका बच्चे डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्टिव होगा, पहले एप्टीट्यूड देन फिर सब्जेक्टिव. सो ये तो बच्चे आपका टेस्ट मैच में है, बट ओवरऑल अगर हम देखें, MS धोनी होल्ड्स द रिकॉर्ड ऑफ मोस्ट डिसमिसल बाय एन इंडियन क्रिकेट कीपर विद 294 डिसमिसल्स इन हिज बैग. ठीक है, ये दो लाइंस आपको लिखनी है, जब हो जाए तो मुझे बता देना. दैट वाज द लास्ट न्यूज फॉर टुडे सेशन. हमने काफी कुछ आज कवर किया है, आई होप आपने अच्छे से नोट्स बनाए होंगे, साथ के साथ पॉइंटर्स याद भी होंगे. राइट, एक बार सोने से पहले रिवाइज कर लेना, सो आपके टिप्स पे होंगे ये. इसी के साथ बच्चे, व्हाट यू नीड टू डू इज यू नीड टू रिवाइज द नोट्स अगेन एंड अगेन सो दैट आप चीजें याद रख सको. इसी के साथ बच्चे आज का हमारा सेशन होता है यहाँ खत्म. सो बाय एवरीवन, बाय बाय, टेक केयर, स्टे सेफ,
Stay healthy and most important, keep revising. Bye everyone.